अस्सलाम वालेकुम की हाल चाल है सारे फ्रेंड्स ठीक हो। चलो तुहानू अज चेक करावा ज़रा ईरानी तितर के बच्चे तो उन्होंने घर चेक करो ज़रा मेरा सेटअप बने हुआ है। देखो माशाल्लाह है लगे फिर दिन बिल्कुल आज़ाद घूमते रहने अंदर जाली लाई हुई है। हाँ जी बिल्कुल सैटअप बनाया हुआ है बेहतरीन। उन्होंने खुले आज़ाद घूम फिर रहे हैं। दो बच्चे ने बिल्कुल हाँ ईरानी पट्ठे ज़बरदस्त।